सांप के जहर के हाथों तेरी मौत ना होने की राजेश्वर। जहां पे तू खड़ा है ना राजेश्वर, इस धरती पे अनाज बोया जाता है, फसलें काटी जाती हैं, निहत्थे आदमियों का खून बहा के इस धरती को नापाक हमने नहीं होने देना। अच्छा हुआ कर्नल साहब आप आ गए। वीर सिंह से कहिए कि शेर को सांप और बिच्छू काटा नहीं करते, दूर ही दूर से रेंगते हुए निकल जाते हैं। और फिर सौदा जिंदगी बचाने का नहीं, जिंदगी तबाह करने का हुआ था।